और सिलेंडर जा रही है। देखिए बीच में बहुत सारी चीजें जा रही हैं घर की शायद। ये देखिए भाई गाड़ी यहाँ से निकाली जा रही है और रोड यहाँ पे पूरा भाई टूट चुका है। ये देखिए स्पीड से गाड़ी आ रही है और शुक्र है कि ये गाड़ी बच गई भाई। पूरा का पूरा रोड यहाँ पे खत्म हो चुका है। ये देखिए और ये देखिए भाई बाल वाले बंदा बचा। और ये देखिए गाड़ी इन लोगों ने क्रॉस कर ली है। ये देखिए भाई तबाही का मंजर। यहाँ पे कितने लोग इकट्ठे हुए, यानी कि ये जो फ्लड आ रहा है भाई बहुत ही भयंकर है, देखने में ही बहुत डेंजर लग रहा है। तो सभी लोग इस तरफ ज़्यादातर देखने के लिए जा रहे हैं कि कितनी ज़्यादा बाढ़ आई है, उसका अंदाज़ा ले रहे हैं। पानी घुस रहा है उधर से। जहाँ भी देखे भाई लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं और बाढ़ को देख करके जो है लोग हैरान हो चुके हैं। सिलेंडर अच्छा सिलेंडर उड़ रहा है। भाई पते का बनाओ स्लाइड हो रहा है। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे पुलिस जो है यहाँ पे तैनात है और यहाँ पे बंद कर दिया गया है, यानी कि देखिए पत्थर लगाए हुए, इससे आगे परमिशन नहीं है जाने की, क्योंकि इससे आगे भाई पुल ले लो, इसके साथ ये पुल बह जाए इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। और इस तरफ देखिए लोग हैं, रोड पे आपको बहुत सारे लोग दिखाई देंगे सामने, और मकान लोग यहाँ पे खाली कर रहे हैं इस समय। ये जो देखिए ट्रक सामने लगा हुआ है, आगे जाके ये देखिए इसमें मैट्रेस वगैरह जो गद्दे होते हैं वो रखे हुए, तो पूरा का पूरा ट्रक जो है लोड कर रहे हैं, यानी कि दुकान को खाली किया जा रहा है। क्या हालत हो चुकी है पतलीपुर एरिया की। और सामने देखिए उस तरफ आपको कतारें लोगों की दिखाई देंगी। ये जो तबाही का मंजर है इसको देख के तो हैरानी हो रही है सच में ही। लक्कड़, पत्थर, सिलेंडर और बहुत सारा सामान जो इसमें बह के आ रहा है इसमें। ये देखिए हमने जो है पुल के साथ जो लगता है एरिया लैंडस्लाइड वहाँ हो चुका है और पुल काफ़ी पुराना है और इसके जो पिलर है काफ़ी मजबूत है और पानी साइड से क्रॉस हो चुका है। ये देखिए सिलेंडर जा रही है। देखिए बीच में बहुत सारी चीज़ें जा रही हैं घर की, शायद हो सकता है किसी का घर पीछे बह गया हो नदी में। और देखिए भाई सामने लैंडस्लाइड और यानी कि जो रोड है नगर वाला वो टूट रहा है बीच बीच में। कितना बड़ा गया
जाएंगे। फंस गई है बना दी हम चले भाई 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 से कौन मिनाटे भाई से कौन मिनाटे पानी घट रहा है या बढ़ रहा है? बढ़ रहा है पानी। यहाँ पे देखिए गाड़ी में जो है सारा सामान लोड किया जा रहा है। ये देखिएगा यहाँ भी पानी शुरू हो चुका है, जो ब्रिज लगा हुआ है अपना पतली पुल के पास, और ये है बड़ा ग्राम बिहाल नाले का पानी। ये देखिए, और इस पुल के ऊपर आप देख सकते हैं कि आवाजाही गाड़ियों की बिल्कुल बंद है। ये जो उस तरफ है भाई पानी, ये आ रहा है अपना मनाली की तरफ, यानी कि रोहतांग दर्रे से, और ये जो ये वाली नदी है ये है बड़ा ग्राम बिहाल नाला, और ये है ब्यास नदी, यानी कि ये जो बड़ा ग्राम बिहाल नाला है भाई यहाँ पे जाके मिल जाता है। और साथ में देखिए वहाँ पे छाकी नाला, बहुत ज़्यादा उफान है, ये भी आपको दिखाता हूँ थोड़ा जूम करके। जंगल के बीचों बीच ये पानी पहाड़ को चीरता हुआ नदी में जा रहा है। हम लोग तो जा रहे थे, बट यहाँ पे जो पुलिस चौकी है पतलीकुल की, यहाँ पे बहुत बड़ा ब्रिज है और बड़ा ग्राम बिहाल जो नाला है शायद वो बहुत ज़्यादा उफान पे, इसलिए यहाँ पे आवाजाही बंद कर दी और गाड़ियाँ देखिए वापिस आ रही हैं इस तरफ से। जितने भी यहाँ पे जो फ्रूट्स की शॉप है वो सारी की सारी बंद हो चुकी है, यानी कि सब जगह सन्नाटा पसरा हुआ है। रोड के बीच में देखिए आप पत्थर, देखिए पूरा का पूरा रोड पत्थरों से भर चुका है, और ब्यास नदी का उफान देखिए भाई 15 मील के पास हम पहुंच चुके हैं, और ये देखिए आप बारिश का कहर। और आगे जाके देखिए रोड जो है टूट चुका है और लैंडस्लाइड हो रहा है यहाँ पे, वो देखिए रोड आगे जाके टूट चुका है भाई, खत्म रोड, पूरा का पूरा दिल्ली मनाली जो रोड है वो बंद हो चुका है। ये देखिए भाई गाड़ी यहाँ से निकाली जा रही है, और रोड यहाँ पे पूरा भाई टूट चुका है। ये देखिए स्पीड से गाड़ी आ रही है, और शुक्र है कि ये गाड़ी बच गई भाई, रोड खत्म। और देखिए पीछे जाके गाड़ियों की कतारें लगी हुई हैं। ये देखिए रोड की हालत, अगले 10-15 घंटे और चुनौती का कारण बना हुआ है। मुश्किल से इन लोगों ने गाड़ी निकाली यहाँ पे, और गाड़ी में सवार हो चुके हैं। एक गाड़ी आगे जाके ये देखिए, और ऊपर से पत्थर गिर रहे हैं, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खतरा है भाई। और देखिए परे से आदमी आ रहे हैं सामने से। और ये देखिए भाई बार वाले बंदा बचा, और भाई लैंडस्लाइड हो रहा है,
गलत जगह पर खड़े हुए यार ये लोग तो। और ये देखिए गाड़ी इन लोगों ने क्रॉस कर ली है। निकल जाओ भाई फटाफट। पूरा का पूरा रोड यहाँ से बह चुका है। ये देखिए रोड खत्म। अब दिल्ली मनाली जो रोड है भाई, कम से कम मुझे लग रहा है 15 से 20 दिन ये खुलने वाला नहीं है, जहाँ तक मुझे आइडिया है। और देखिए यहाँ पे लोग इकट्ठे हो रहे हैं। जैसे इन लोगों को पता चला कि यहाँ पे रोड टूट चुका है। भाई साहब पत्थर भी आ रहे ऊपर से, ध्यान रखना। हाँ पत्थर आ रहे हैं यहाँ पे, जाना तो देख के जाना, अपने देख के जाओ, देख के डरो मत, ऊपर की तरफ देख के जाओ। निकलो शाबाश। भाई सबकी सांस अटकी हुई है। जैसे हमने बोला कि पत्थर आ रहे हैं, हम बंदे तो भाई बहुत ज्यादा डर गए, और डरते भी सच्चे हैं यार। पानी देखिए आप, तार का गुच्छा ये देखिए। काफ़ी ज़्यादा पानी बढ़ चुका है। तो गाइस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि भाई हमने भी आज थोड़ा बहुत खतरा मोल ले लिया। क्यों रिशु भाई? तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक जय हिंद, बाय बाय।